नए तरीके से छाछ का मसाला बनाते हैं। तो यहाँ पे 250 ग्राम जितना हरा धनिया लिया है, इसको अच्छे से धो के स्ट्रेनर में ले लेंगे। 1 कप जितना पुदीना लिया है, इसको भी अच्छे से धो के स्ट्रेनर में निकाल लेंगे। 20 से 25 डालियाँ ली है कड़ी पत्ते की, उसको भी अच्छे से धो के स्ट्रेनर में ले लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से कॉटन के कपड़े के ऊपर ऐसे फैला के 2-3 दिन पंखे के नीचे सूखने देंगे। घर में ही ये अच्छे से ड्राई हो जाएंगे। एक पैन में जीरा, साबुत धनिया, काली मिर्च और दालचीनी डालकर 2-3 मिनट स्लो फ्लेम पर भून लेंगे। उसके बाद अजवाइन और सूखा हुआ पुदीना, कड़ी पत्ता और धनिया डाल के इसको भी हाथ से ऊपर नीचे करके 1 मिनट के लिए भून लेंगे। 10 मिनट मसाले को ठंडा करके मिक्सी जार में हींग, आमचूर पाउडर, काला नमक और सादा नमक डाल के मसाले को अच्छे से पीस लेंगे। पीसे हुए मसाले को अच्छे से छान कर आप इसको 1 साल के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। एक मिक्सिंग बाउल में 1 कप दही, थोड़ा पानी और 2 चम्मच जितना छाछ मसाला डालकर अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ग्लास में थोड़े आइस क्यूब और मसाला छाछ डालकर ठंडी ठंडी सर्व करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।